तो गाइस ये देखिए गाँव का परिवेश, गाँव का एनवायरनमेंट कैसा रहता है गाइस। इतना शांत सा रहता है, देखो चारों तरफ ग्रीन। यहाँ पे गाय भी चरा हुआ है चारों तरफ और इतना अच्छा लगता है, देखो ना। ऐसे ही गाँव की एनवायरनमेंट देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यहाँ पे ये पॉन्ड है गाइस, यहाँ पे हम लोग मछलियाँ पकड़ते हैं। बहुत सारा मछली रहता है यहाँ पे और आज बारिश भी होगा शायद, पूरा बादल छाया हुआ है। थैंक यू, सब्सक्राइब करिए गाइस।